आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। तो क्वेश्चन इज एक्सप्लेन द हार्ट साउंड। तो हार्ट के साउंड को हमें एक्सप्लेन करना है। तो हार्ट साउंड होती क्या है? द हार्ट साउंड्स आर नॉइसेस जो कब जनरेट होंगी? जनरेटेड बाय द क्लोजिंग एंड ओपनिंग ऑफ हार्ट वेल्व्स। तो जो हार्ट की वेल्व्स हैं, बाइकस्पिड वेल्व, ट्राइकस्पिड वेल्व, उनकी ओपनिंग और जनरेटिंग से उनकी ओपनिंग और क्लोजिंग से जो नॉइस जनरेट होंगी वो क्या होंगे? उनको हम क्या बोलेंगे? हार्ट साउंड्स। अब एक हेल्दी इंडिविजुअल की बात करें तो इन अ हेल्दी इंडिविजुअल देयर आर टू नॉर्मल हार्ट साउंड। तो हार्ट साउंड उसके अंदर कितनी होंगी? दो होंगी। कौन कौन सी होंगी? लब एंड डब। कि अब लब कब होगी और डब कब अराइज होगी, क्रिएट होगी? लब इज द फास्ट हार्ट साउंड। फास्ट हार्ट साउंड इट इज एसोसिएटेड, और कब होगी ये? विद द क्लोजर ऑफ द ट्राइकस्पिड वेल्व, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वेल्व। तो जब हमारे हार्ट की ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वेल्व है वो क्लोज होंगी तो ये साउंड जनरेट होगी। वेल्व्स, और जो वेल्व्स हैं वो क्लोज कब होंगी? एट द बिगिनिंग ऑफ सिस्टोल। सिस्टोल की बिगिनिंग में। अब सिस्टोल क्या है? कॉन्ट्रैक्शन को हम क्या कहेंगे? सिस्टोल। अब जो सेकंड हार्ट साउंड है वो क्या है? डब। उसकी बात करें हम तो द सेकंड हार्ट साउंड इज डब। अब वो कब जनरेट होगी? एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ द सेमीलुनर वेल्व्स। तो जब सेमीलुनर वेल्व्स क्लोज होंगी तब जो हार्ट की साउंड जनरेट होगी वो होगी डब। और ये कब जनरेट होगी? सेमीलुनर जो वेल्व्स हैं वो कब क्लोज होंगी? एट द बिगिनिंग ऑफ डायस्ट्रोल। तो डायस्ट्रोल की बिगिनिंग में। दी साउंड प्रोवाइड्स इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अबाउट द कंडीशन एंड वर्किंग ऑफ हार्ट। तो जो ये हार्ट साउंड हैं, जो नॉइसेस हैं लब एंड डब, वो क्या करेंगी? इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगी। इंफॉर्मेशन अबाउट द कंडीशन, हार्ट की कंडीशन से रिलेटेड और हार्ट की वर्किंग से रिलेटेड। कंडीशन एंड वर्किंग ऑफ द हार्ट। ओके, थैंक यू। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।